गांव में एक छोटी सी बिल्ली थी। नाम था बिल्लू। रोज वो चुपचाप दूध वाले की गाड़ी का पीछा करती। जैसे ही दूध वाला घरों में दूध देने अंदर जाता, बिल्लू छलांग लगाकर एक कटोरी में थोड़ा दूध चुराकर पी जाती। एक दिन दूध वाले ने देख लिया, लेकिन मुस्कुराकर बोला, मेहनत की है बिल्लू, आज से एक कटोरी दूध रोज तेरे लिए। सीख, समझदारी और मेहनत से भाग्य भी बदल सकता है, चाहे वो बिल्ली ही क्यों ना हो।